यहाँ पे दर्द है मैम। यहाँ पे दर्द है। गर्दन लूज रखेंगे, लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, गर्दन एकदम ढीला, लंबा सांस, छोड़ेंगे, लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, एक बार और लंबा सांस, छोड़ेंगे, लंबा सांस, छोड़ेंगे, लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, सीधा हो जाइए। लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, इस साइड आइए, अंदर बाहर, लंबा सांस, छोड़िए, इधर करवट घूम जाइए। इसको पकड़िए, अपने हाथ को पकड़िए, अपने हाथ को आप पकड़ लीजिए, नहीं गिरिएगा, आप पकड़िए ना। लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, उस साइड आगे बढ़ जाइए, बस। इसको पकड़िए, इसको पकड़िए, अपने हाथ को, शरीर ढीला रखेंगे, लंबा सांस, छोड़ेंगे, सीधा हो जाइए। दांत बंद रखेंगे मैम। लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, करवट लेके उठ के बैठ जाइए, पैर इधर कीजिए, सीधी जाइए। पैर इधर करना, हाफ इंच पकड़ेंगे, जोर से पकड़ेंगे, लंबा सांस, छोड़ेंगे, ऑलमोस्ट हो गया, बराबर इक्वल हो गया। करवट लेके उठ जाएंगे मैम, कोई भी करवट नहीं। हाँ किसी भी करवट लेके, घर में भी उठेंगे, करवट लेके उठेंगे। नीचे आ जाइए, इस पे बैठ जाइए, अभी आ जाइए, अभी आदमी भी काम, बैठ जाइए। शरीर एकदम ढीला रखेंगे, ढीला ढीला,
इसको वॉक करके देखिए, बताइए। थोड़ा नीचे बैठिए, तो हाथ दीजिए, बैठिए नीचे। दर्द है कमर में? हल्का फुल्का है। हल्का है, पहले से कम है? हाँ, लग तो रहा है बस। हाँ। अभी बैठ नहीं पा रहे थे। पहले बैठ नहीं पा रहे थे, अभी बैठ अभी पा- दर्द जा रहा है। हाँ, दर्द अभी जाएगा। अभी तो पहला सेशन है ना, गर्दन रोटेट करेंगे। कोई दिक्कत? हाथ उठा के दिखाइए। हाथ में कोई दर्द? है भी दर्द। उतना ही इंटेंसिटी में है या कम है? दर्द तो है। मतलब उतना ही इंटेंसिटी में थोड़ा है? सा हो सकता है 20 ज़्यादा नहीं 20%। अच्छा, 20%। अभी तो पहला सेशन, गर्दन फ्री है। गर्दन में कोई दिक्कत या दिक्कत है? ये ऐसे ये है ना, हाँ, ऐसे ठीक, जाता है। ठीक, मैं कर दे रहा हूँ। बैठिए। गर्दन लूज रखेंगे। ओके, एक बार और। अब देखिए, तो अब खड़ा होकर देखिए, गर्दन और हाथ दोनों। अब बताइए। रिलैक्स हुआ पहले से? पहले से हुआ रिलैक्स? अभी कैसा फील कर रहा है? थोड़ा सा हल्कापन हुआ है। इधर घूम जाइए। अभी ये सब दर्द है जैसे आने नहीं देता था। इसको ऐसे करेंगे, शरीर एकदम ढीला रखेंगे, एकदम ढीला। लंबा सांस लेंगे।